तो व्हाट्सअप गाइस, आज हम करने वाले एक नया चैलेंज फ्री फायर में। तो चलिए गाइस, उस चैलेंज का नाम है ओनली शॉटगन चैलेंज। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप हम सब क्लासिक खेलेंगे आज सोलो। चलिए खेलते हैं, मज़ा आएगा। और जिन जिन को ये वीडियो पसंद आएगा वो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना और शेयर भी कर देना। चलिए गाइस, हम गेम में आ गए हैं। अरे हम सबको पता है। नूब गाइस में कितने नूब है? काउंट करने दो। 1 2 3। अबे ये ज़ॉम्बी पिगमैन कहाँ से आ गया? हट हट, मैं इसको ज़ॉम्बी पिगमैन बुलाता हूँ। ओए चल तेरे एक हेड लगाऊं। ओए नहीं, हेड लगाने के ना, वो ऑटोमेटिक। भाई मैं हैकर नहीं हूँ। चले गाइस, चलिए चलिए, तो हम उतरेंगे बुलसाय, मतलब जो भी नाम होता है अच्छे से बोलना यार। ग्रेवयार्ड के पास वाले जगह पे उतरेंगे। चलिए गाइस, देखते हैं हम कितने किल करेंगे। अरे नहीं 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 नहीं, हम नहीं उतर पाएंगे उधर तक। चलिए गाइस, क्लॉक टावर उतरते हैं। और ये है ओनली क्लॉक टावर चैलेंज, साथ साथ ओनली M1887 चैलेंज। मतलब शॉर्ट गन में से कोई सा भी चैलेंज है। मतलब मैं तो 2 गन लूँगा, M1014 और M1887। 2 सही गन लगती है यार। हद है, जो भी गन मिलेगी मैंने उठाने वाला। बस M1887 या M1873 वो भी मिल सकती है, उठा लूँगा। सिंपल है गाइस। पहले बैकपैक लेवल 2। अब देखते हैं क्या मिलेगा हम सबको। ओ भाई मारो। अरे मैंने क्या नीचे गिरा दिया। अरे भाई मारो। तो सामने गाइस एक बंदा है। तो गाइस मुझे इधर से भागना पड़ेगा क्योंकि मेरे पास अभी तक बुलेट नहीं आई है एक भी गन की। चलिए गाइस। ओ भाई M1873। ओ मतलब M1873। अरे ये गाइस देखते हैं। चलिए गाइस, पीछे से हम क्लॉक टावर चैलेंज नहीं कर रहे यार, अच्छा नहीं लग रहा है। तो गाइस चलिए चलिए चलिए। एक ओ भाई मारो, भाई मारो। बंदा है पीछे। गैस मैं सही कर लेता हूँ बट अरे यार लॉन्ग रेंज की गन नहीं है, क्या करूँ लॉन्ग रेंज के लिए भी। अरे गाइस ये तो भाग रही है। चलो उसको थोड़ा भगाते भगाते हैं। चलो भाग लेते हैं। कोई तो डैमेज किया नहीं हम सबको, बस 10 का किया। बुद्धू एकदम प्लेयर ना, मतलब इतना बड़ा मूव आज तक देखा नहीं अब तो अपने
1 किलो हो गया गाइस। चलिए यार, लेकिन मुझे गाड़ी पसंद नहीं आती, पता नहीं क्यों। तब भी सोलो खेल रहा, चलो गाड़ी चलाते हैं, मज़ा आ रहा है। मैं आया गड्डी लेके, सामने एक मोड़ आया। मतलब शॉर्ट गन और गाड़ी से भी मार सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। हमने चैलेंज में ये सब रखा है, मार सकते हैं। तो गाइस हमने 2 किल कर दिए है। एक और बंदा। गाइस पीछे से जाते हैं। गाइस इतनी कम सी हेल्थ बची है। गाइस कितना तगड़ा बंदा था ना। गाइस भाई जाने दो भाई, मारो। किसी सेफ प्लेस पे करता हूँ। हाँ हटो, पूरा मेडिकेट लगाता ही रहूँगा, बहुत हो गया। गाइस वो कूद के मार रहा था, मतलब कूद के मारने की जल्दी नहीं है, मुझे मन नहीं होता कूद के मारने का। मतलब गाइस ऐसे ही जितने भी नहीं है इसमें प्लेयर्स सब प्रो है, लेकिन हद है। इसको मारने के लिए बस 3 किलो है अभी तक। तो गाइस लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना, और सब्सक्राइब करने के बाद घंटी भी बजा देना, पोस्ट नोटिफिकेशन ऑन कर देना गाइस। ओ गाइस भाई मारो। देखो बंदा भाग रहा है। यार मैं नहीं लगा सकता इतनी दूर से। अरे डर गया यार। अरे नो, टीम अप करते हैं। चल आजा आजा आजा। हाँ भाई डर क्यों रहा है। चल इसको एक तवा से मारा जाए। हेड नो भाई, डर रहा था, पता नहीं क्या हद है इसकी। चलो अरे यार, लेकिन मेरा वो उधर लगा। भूल से तो ख़त्म हो गया मेरा रीसप्लाई में। आने दो आने दो आने दो। गाइस अरे बंदा भागे जा रहा है, पता नहीं क्या हद है। अरे भाग मत भाई। अरे रुको भाई, रुको रुको। मतलब गाइस नूबड़ा है। शॉर्ट रेंज में नहीं ये कोई चलाता है गन। M60 शॉर्ट रेंज के लिए। वाह अरे रुक भाई, रुकेगा जा नूबड़े। चलिए गाइस 6 किलो हो गया आज। हम बूया तो पक्का भाई, आज मारेंगे हम बूया। चलिए ओ भाई मारो यार। मुझे अज्जू भाई, अमित भाई, कैसे जहाज के साथ खेलना है यार।
बहुत बड़े यूट्यूबर्स हैं। गाइस जिसको ये चैलेंज पसंद आया वो लाइक और शेयर कर दो इस वीडियो को, साथ साथ सब्सक्राइब और पोस्ट नोटिफिकेशन ऑन कर देना बनना गाइस। देखिए एक सामने से एक मेरे सामने ही है गाइस। रुकिए एक बंदा तो इधर से ये कौन है? वाह भैया गाइस इतने सारे बंदे मुझे मतलब देखो भाई सामने देखो गाइस अब बस सामने देखते रहो गाइस। सामने देखो कितने सारे बंदे हैं गाइस। गाइस अजीब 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 है सब ऐसे। ये तो सारे बंदे अपने आप गाइस अब तो फाइट कर रहे हैं वो मुझे शामिल नहीं कर रहे। आज से बैक फिल करके ही डॉन चढ़ेगा बात हो गया। आज लग रहा है दो बंदे मुझे ही मार रहे हैं। नहीं लेकिन ऐसा होने नहीं दे सकता मैं। आने दो एक बंदे को, पूरा सामने ही है मेरे। है चलो ये भाई तीन बंदे उधर हम लोग फाइट करे जा रहे। और भाई एक तो हो रहा एक तो हो रहा एक तो हो रहा। आजा भाई आजा नुबड़े। गाइस मेरे पास रिमोट नहीं है इसलिए मैं लास्ट में बस ऐसे करूँगा, नेट फेंक दूंगा। अरे भाई कहाँ पे है गाइस बंदा? ये लास्ट बंदा गाइस, इस बार बूया मारना पड़ेगा। लास्ट yeah guys, सही गेम प्ले। तो थैंक यू गाइस, बाय।